हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम सीखेंगे डोमेस्टिक एनिमल्स एंड पेट बर्ड्स, पालतू पशु और पक्षी। चलिए स्टार्ट करते हैं। कॉक, कॉक मीन्स मुर्गा। डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। गोट, गोट मीन्स बकरी। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। शिप, शिप मीन्स भेड़। ऑक्स, ऑक्स मीन्स बैल। हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। कैमल, कैमल मीन्स ऊंट। डक, डक मीन्स बत्तख। याक, याक मीन्स पहाड़ी सांड। बफेलो, बफेलो मीन्स भैंस। डंकी, डंकी मीन्स गधा। काऊ, काऊ मीन्स गाय। हैन, हैन मीन्स मुर्गी। पैरट, पैरट मीन्स तोता। रैबिट, रैबिट मीन्स खरगोश। मंकी, मंकी मीन्स बंदर। चलिए एक बार इंग्लिश में करते हैं। कॉक, डॉग, गोट, कैट, शिप, ऑक्स, हॉर्स, पिजन, कैमल, डक, याक, बफेलो, डंकी, काऊ, हैन, पैरट, रैबिट, मंकी। चलिए अब एक बार हिंदी में पढ़ेंगे। मुर्गा, कुत्ता, बकरी, बिल्ली, भेड़, बैल, घोड़ा, कबूतर, ऊंट, बत्तख, याक, बफेलो, भैंस, गधा, गाय, मुर्गी, तोता, खरगोश, बंदर। आज के लिए इतना ही। कल कुछ और नया सीखेंगे। तब तक के लिए बने रहिए। स्टे ट्यून। बाय, सी यू।